टाटा गाड़ी है। टाटा गाड़ी में एक सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती है खाली वनली वन टाटा गाड़ी, और कोई गाड़ी में ऐसा दिक्कत नहीं आती है। जैसे टाटा गाड़ी है तो इसका जब गियर लगा के चलते हैं तो खट करके आवाज़ आती है, और कोई ऐसा सामान नहीं दिखता है कि ढीला हो या टूट गया हो। लेकिन इसमें टाटा गाड़ी में कंपनी ऐसा सिस्टम बनाई है कि जो आवाज़ आती है खाली टाटा गाड़ी में आती है। जैसे ये खट करके आवाज़ आती है तो ये देख लो, हब का दांता ये है, ये बिल्कुल ब्लेड हो गया है, और एक्सल का दांता ये देख लो किस कंडीशन में है। जब इसको डालेंगे और गियर लगाएंगे तो जो इसमें प्ले होता है हब और एक्सल में, इसी का आवाज़ खट करके आता है, जो कि और कोई चीज़ का नहीं है। जैसे गाड़ी उठाएंगे तो आएगा, गाड़ी न्यूट्रल करके फिर गियर डालेंगे, क्लच छोड़ेंगे, फिर खट करके आती है। ये वनली वन टाटा गाड़ी में ऐसा फॉल्ट आता है, और कोई ऐसी गाड़ी में नहीं आता है। जिस भी गाड़ी का अगर एक्सल पतला हो जा रहा है, हब पतला हो गया है दांता, तो इसको चेंज कर दें। इससे क्या होता है कि बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। जो झटका लेती है गाड़ी, झटका ले लेके फिर क्राउन का दिक्कत आ सकती है, और पूरे चिकने ढीले होने का संभावना रहती है। इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान दिया करें।